अबे इधर आ। दोस्तों हमने देखा है मिस्टर इंडियन हैकर के टीम मेंबर अपने दिलराज भाई के साथ बहुत सारे प्रैंक किया, जैसे कि कभी गाड़ी तोड़ दिया, कभी बाइक तोड़ दिया और कभी दिलराज भाई के बिना ही कुछ बड़ा एक्सपेरिमेंट कर दिया। लेकिन इस बार तो कुछ उल्टा ही किया, मतलब इस बार सीधा ही एक ब्रांड न्यू स्कॉर्पियो गाड़ी गिफ्ट कर दिया और वो भी ब्लैक वाला, जिसे देखने के बाद दिलराज भाई तो बहुत खुशी के मारे उछलने लगे। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ।